बंधुगण जदि आपण काश एवं कफ भली समस्या पर चिंतित तेबे केवल 3 दिन यार सेवन कर देखु। जदि कफ आपणकर छाती किंवा गलार जमी जाइछि तेबे ताहा संपूर्ण भावे बाहरी जीव। ठंडा एलर्जी एवं बदलुवा ऋतु कारण आम छाती रे कफ जमी थाए। जदि आपणकर छाती रे कफ जमी रुहे तेबे आपण बारंबार रोगरे पड़ी थांती। जदि आपण चाहुचंती आपणकर छाती रे कफ बाहरी जाऊ एवं छाती रे केबे कफ जाकी न धरू तेबे आज मु आपणक सहित एक चमत्कारी घरे उपचार शेयर करिबी। सेथिपाई वीडियो को शेष पर्यंत निहाती देखंतु। तेबे चलंतु जानिबा आपणकर कफ भली समस्या को दूर करिबा पाई आज ए रेमेडी केमिति बनाइबा एवं यार सेवन किपरि करिबा। ताहा पूर्व ए वीडियो को गोटे लाइक करंतु एवं आम चैनल को सब्सक्राइब करी पाखरे आस्थिबा बेल आइकन को मध्य प्रेस करंतु। आज ए रेमेडी बनाइबा पाई किछि तुलसी पत्र नै अछि एवं अल्प अदार प्रयोग करुअछि। यह सहित आज रेमेडी रे जो सब सामग्रीर प्रयोग हेबा ताहा आपणकर रोसई घरु बहुत सहजरे मिलिजिब। जेपरि मु आपणको यह बनाई देखाइबी ठीक सेहीपरि आपण यहाको बनाई केवल 3 दिन सेवन करि देखंतु। बहु वर्ष पुराना कफ आपणकर शरीर बाहरी जीव एवं आपणको बहुत रिलैक्स मिलिब। यह संपूर्ण प्राकृतिक घरे उपचार अटे। एथिरु आपणको कौनसी प्रकार साइड इफेक्ट देखा मिलिब नाही। समस्त जिनिसर क्वांटिटी उपरे विशेष ध्यान दियंतु एवं वीडियो को संपूर्ण देखंतु। एबे चलंतु जानिबा आज रेमेडी को आमे केमिति बनाइबा। प्रथमे आपण एक पात्र गैस रे बसांतु एवं सेथिरे 2 कप पानी ढालंतु। 2 कप रो अधिक पानी नियंतु नाही। आज रेमेडी को आपण थरे बनै 3 दिन पर्यंत सेवन करि परिबे। किंतु मु आज केवल गोटे दिन पई एहा आपण को बनाई देखाउछि। यह बनाइबा बहुत सहज अटे। प्रतिदिन आपण यहाको बनै सेवन करि परिबे। एबे एठारे मु प्रथम सामग्रीर प्रयोग करिबी ताहा अटे अदा, जहा आपणकर रोसई घरु बहुत सहजरे मिलि जिव। आधा इंच रु 1 इंच लंबर गोटे छोट खंड अदा नियंतु एवं ताहाकु छोट छोट पीस रे काटी एथिरे पकेई दियंतु। एबे आपणकु एथिबाई द्वितीय सामग्रीर आवश्यकता पड़िबा ताहा अटे तुलसी पत्र। आपण एथिरे 4 रु 5 टी तुलसी पत्र पकेई दियंतु। एबे आपन को एतिपाई तृतीय सामग्रीर आवश्यकता पड़िबा ताहा अटे लवंग। केवल गोटे लवंग आपण एथिरे प्रयोग करंतु। हेले मन रखंतु लवंगर फूल थिबा आवश्यक। बिना फूल वाला लवंग आपण एथिरे प्रयोग करंतु नाही। एबे आपण एथिरे 1 रु 2 टी गोलमरीच पकेई दियंतु। एहा आपणकर छातीरु कफ काढी देबा एवं आपणकर पेट गरम हेबाकू देबा नाही। एहा आपणकर इम्युनिटी को शक्तिशाली करिबा। अनेक प्रकार रे एहा आपणकर शरीर पई लाभदायक होई थाए। यह आपणकर थंडा काश को ठीक करि थाए। साथी रे जेउ मानकु कफ भली समस्या अछि सेमानक पई यह रामबाण घरे उपचार अटे। एबे आपण को एतिपाई शेष सामग्रीर आवश्यकता पड़िबा ताहा अटे तेजपत्र। यह मध्य आपणकर रोसई घरु बहुत सहजरे मिलि जिव। जेउ मानकर छाती रे कफ जमा होई रही अछि सेमाने एही रेमेडी रे तेजपत्रर प्रयोग निहाती करंतु। जदि केवल थंडा काश अछि तेबे तेजपत्रर प्रयोग एही रेमेडी रे न कले भी चलिबा। हेले कफ जदि आपणकर फुसफुस रे जमी होई रही अछि तेबे आपण तेजपत्रर प्रयोग एही रेमेडी रे निहाती करंतु। आपण गोटे छोट साइज रो तेजपत्र नियंतु एवं एथिरे पकेई दियंतु। एहाको आपण लो फ्लेम रे फुटांतु। आमे एथि पई 2 कप पानी नेइथिले। पानी फुटी फुटी 1 कप हेबा पर्यंत आपण एहाको फुटांतु। देखंतु एबे हमर एही पानी फुटी फुटी आधा होई गला। एबे आपण एहाको एक कप को छाणी दियंतु। अल्प उषुम थिबा बेले आपण एहार सेवन करिबा आवश्यक। एबे हम एथिरे गुड़र प्रयोग करंतु किमा आपण एथिरे महूर प्रयोग मध्य करि परिबे। महू आपणकर छाती रे जमा कफ गला संक्रमण एवं थंडा काश पई रामबाण होई थाए। आपण 1 चमच महू एथिरे मिसांतु। एबे आपण एहाकू भल भाबरे मिक्स करि दियंतु। एबे जानिबा आपण एहार सेवन किपरि करिबे। एहाकू आपण थरे सकाळ समय रे सेवन करंतु। सकाळ जेबे आपण चाहा पियंती चा बदल रे आपण एहार सेवन करि परिबे। देखिबे जेते भी कफ जमी थिबा ताहा बाहरी जीव। प्रथम थर सेवन द्वारा आपण को एतिर बहुत अधिक फायदा देखिबा को मिलिबा। एहाको आपण दिन रे 2 थर सेवन करि परिबे, सकाळ एवं संध्या रे। जदि आपणकर बहुत अधिक कफ जाकी धरिछि तेबे आपण 3 दिन पर्यंत दिन को 2 थर आपण एहार सेवन करंतु। 3 दिन रे आपणकर शरीर जमा समस्त कफ बाहरी जीव। जदि आपण चाहुचंती आपणकर शरीर रे आउ केबे कफ न जमु तेबे एहा सहित आपणकु आउ किछि कथार ध्यान रखिबाकू पड़िबा। जेउ मानको कफ भली समस्या बारंबार होई थाए सेमाने ठंडा जिनिस अवॉइड करंतु। अधिक ठंडा जिनिस आदम खांतु नाही। फ्रिज रु काढ़ी
କୌଣସି ବି ଖାଦ୍ୟ ପଦାର୍ଥ ତୁରନ୍ତ ଖାଆନ୍ତୁ ନାହିଁ। ତା ଛଡ଼ା ଯଦି ଆପଣଙ୍କୁ କେବେ ଲାଗେ ଆପଣଙ୍କର ଶରୀରରେ କଫ ଜମି ଯାଇଛି, ତେବେ ଆପଣ ଆଜିର ଏହି ରେମେଡ଼ିକୁ ବନେଇ 2ରୁ 3 ଦିନ ସେବନ କରନ୍ତୁ। ଦେଖିବେ ଆପଣଙ୍କର ଛାତି ଏବଂ ଗଳାରେ ଜମା ହୋଇଥିବା ସମସ୍ତ କଫ ବାହାରି ଯିବ। ତେବେ ଆପଣଙ୍କୁ ଏହି ଭିଡ଼ିଓଟି କିପରି ଲାଗିଲା ଆମକୁ ନିଶ୍ଚୟ କମେଣ୍ଟ କରି ଜଣାନ୍ତୁ ଏବଂ ଭିଡ଼ିଓକୁ ଗୋଟେ ଲାଇକ୍ କରନ୍ତୁ। ଧନ୍ୟବାଦ।